कफ सिरप से हुई कई बच्चों की मौतें। सोचे जो दवा खांसी ठीक करने के लिए दी जाती है वही जहर बन जाए तो। जांच में इस सिरप में पाया गया है डाईइथाइलिन ग्लाइकोल, एक ऐसा जहरीला केमिकल जो किडनी फेलियर का कारण बनता है। देश भर में कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप पीने से करीबन 20 बच्चों की मौतें हो चुकी हैं। अब सरकार ने पूरे देश में अलर्ट जारी किया है। कई राज्यों की तरह उत्तराखंड ने भी इस सिरप पर बैन लगा दिया है। मेडिकल स्टोर्स पर छापे, खांसी की दवाई जब्त और डॉक्टरों को चेतावनी, कोई भी बच्चा अब इस जहर का शिकार ना बने। अगर आपके घर में भी कोई कफ सिरप है उसका नाम जरूर देखिए और बच्चों को बिना डॉक्टर की सलाह लिए बिना ऐसी दवाइयाँ कभी मत दीजिए। एक भी और मासूम की जान ना जाए, इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।